हेलो मेरी जान। और मेरी जान, और सुनाओ क्या हाल है? अच्छा जान, और सुनाओ घर वाले सब कैसे हैं? अच्छा अच्छा जान, मैं भी बिल्कुल सही हूँ, मेरे घर वाले भी सब एकदम मस्त हैं। और आप बताओ? बस जान, मैं तो कुछ नहीं, छत पे बैठी हूँ तो सोचा बात करूँ, बोर हो रही थी, कुछ सोच भी रही थी तो सोचा कॉल करूँ। बस जान, क्या बताऊँ यार। बस जान, कभी कभी सोचती हूँ कि मेरी ज़िंदगी कितनी अच्छी है। मेरी मम्मी मेरे साथ हैं, मेरे पापा, मुझे बहुत अच्छा लगता है। पर जब मैं शादी करके चली जाऊँगी रुखसत होकर तो मुझे कितना बुरा लगेगा, मेरी मम्मी मेरे साथ नहीं होंगी। मैं चाहती हूँ हमेशा मैं अपनी मम्मी के साथ में रहूँ। इस वजह से मैं कभी शादी नहीं करूँगी, पर मम्मी बोलती हैं कि शादी करवाऊँगी जल्दी। इस वजह से मैं शादी नहीं करना चाहती, मगर मम्मी कहती हैं कि मेरी जल्द से जल्द शादी करवाएँगी। बस जान, आपका क्या है, आप तो लड़के हो, हमेशा अपनी मम्मी के साथ में रहोगे। पर हमें अपना घर, अपना सब कुछ छोड़ना पड़ता है। फिर मैं मम्मी के इंतज़ार में बैठी रहूँगी, कब आएगा वो दिन जब मम्मी से मिलूँगी। फिर मैं हमेशा यही ख़्याल रहेगा शादी के बाद कि कब आएगा दिन जब मैं मम्मी से मिलूँगी। बस यार, बस क्या कर सकते हैं जान। अच्छा चलें, छोड़ें, और सुनाइए आप। बस जान, मैं सोच रही हूँ नीचे जाऊँ, मम्मी के साथ में ना टाइम स्पेंड करूँ थोड़ा-सा। चलो मैं नीचे जा रही हूँ मम्मी के पास। अच्छा चलो मैं नीचे चलती हूँ, मम्मी के पास थोड़ा बात करने हैं। जान, मैं आपसे बाद में बात कर लूँगी, ठीक है? प्लीज़ जान, मुझे अभी अपनी मम्मी से बात करने जाने दो, ठीक है? मैं आपसे बाद में बात करूँगी। जान अभी रुको यार, मैं आपसे बाद में बात कर लूँगी ना। चलो ठीक है, मैं आपसे 1-2 घंटे बाद बात करती हूँ, ठीक है? हाँ जी, थोड़ा मन अजीब हो रहा है, मम्मी से बात करने जा रही हूँ। ओके जान, लव यू सो मच, आई लव यू सो मच जान, अपना ख़्याल रखना। आपसे भी बात करने का मन था, मगर क्या कर सकती हूँ, अभी मम्मी से बात करने जा रही हूँ। अच्छा चलो सही है, अभी मैं चलती हूँ, कॉल रखती हूँ, वरना मन करेगा कि आपसे भी बात करूँ। अच्छा जान, चलो सही, रखती हूँ अभी, सही है। ओके जान, आई लव यू सो मच, ओके बाय। ओके जान, आई लव यू 2, 3, 4, ओके बाय। ओके जान, बाय।